Now 177 participants have joined. So can we start, sir, with your permission? Yes, yes. Okay. Thank you. So on behalf of Trevor Rao family, I welcome all the participants for this event. Especially, I thank today's speaker, Mr. K. Balraju. Shortly, I will introduce because this personality is very great. Sir, Balraju sir is director of Sri Sandipani Academy. He is B.Tech from NIT Warangal. He is of Sri Sandipani Educational Society. Then he is youth counselor and motivational speaker. Sir has got proud Maharashtrian award by respected Sri Anna Hazare. Then he is well known for his IIT, JEE and NEET chemistry teaching on fingertips. So with this short introduction, I welcome Mr. K. for this wonderful session. So as you all know, the title of today's session is Converting Nowadays as we are facing this pandemic and the situations we are seeing is very worse. Everybody is in stress, but with the help of our traditional knowledge, our Vedic system, sir is going to give us the scientific question, how we can minimize, how we can converting this stress to smile and this student level to the student level. This is very I heartily thankful for the principals of various colleges for giving permission for all of us to for this session, especially for Pravara Rural Engineering College Loni. First of all, we are thankful for management, our Pravara management, for giving us permission. Then various various colleges like Pravara Rural Engineering College, Loni, Dr. S.M. Gulane sir, then Rural College of Pharmacy, Bhavar sir, Dr. S.B. Bhavar sir, Dr. S.S. Siddeshwar, then College of Agricultural Loni, Dr. N.S. Dade sir, R.M. Jadhav sir, then College of Agriculture and Biotechnology, Principal R.H. Autade sir, Professor M.A. Chandresh sir, then from College of Agricultural Business Management, Principal Dr. R.B. Umbarkar sir, then Pirates Institute of Business Management and Administration, Principal Dr. N.V. Bankar sir, and Professor P.D. Borade sir. Stop my part, and I will hand over this to our today's speaker, K. Balraju sir. Bhavar sir, can you tell something on this? नहीं नहीं अपन शुरू करो या सेशन नहीं अपन सेशन शुरू करो सर बोला मीटिंग कर दो अपन शेवटी बोलना रे मी ओके नो प्रॉब्लम सर सो माय वेरी सिंपल रिक्वेस्ट टू ऑल द पार्टिसिपेंट प्लीज म्यूट योरसेल्फ एंड प्लीज वेरी केयरफुली दिस मे चेंज योर लाइफ सो दिस इज काइंड रिक्वेस्ट फ्रॉम मी. So with this, I will stop, and Balraju sir, I request you to continue. Thank you. अरे खल खलबत्ते को ना दोस्त है. Before beginning the whole today's session of converting stress into smile, I request you not to give stress to me. Mic on and producing. Your voice is not clear. Sorry to interrupt, sir. Your voice is not clear. Is it clear now? No. No. We can hear you, but there was some echo, I think. So I hope now my voice is clear to everybody.
Yes, sir. So before I begin this session of converting stress into smile, so as I'm making the request to all of you to keep your mics muted during session, first thing. Second thing is that forgive me because in this session मैं थोड़ा coughing करूँगा, तासी होगी मेरे को, तो इसलिए माफ करना जो मैं आपको disturbance दूंगा, ठीक है? और अगले एक घंटे जो भी सेशन हमारे पास अभी होने वाला है, please आप rapt attention के साथ ध्यान दीजिए. और ड्यूरिंग सेशन जो भी आपको क्वेरीज होंगी उसको आप नोट कर लीजिए. एट द एंड ऑफ सेशन आपके सब क्वेरीज को हम सॉल्व करेंगे, ठीक है? लेट्स बिगिन विद टुडेस सेशन, टिप्स टू कन्वर्ट स्ट्रेस इनटू स्माइल. सबसे पहले हम बात करते हैं द मैकेनिज्म ऑफ माइंड, बिकॉज स्ट्रेस जो होता है क्रिएट होता है माइंड में. देखिए, वी हैव फाइव सेंसेस, ऑल ऑफ अस नो, हमारे पांच इंद्रिय है, पंच इंद्रिय है ना, फाइव सेंसेस, इट्स आईज, नोज, टंग, इयर्स, स्किन, सबको पता है बात. एंड दिस फाइव सेंसेस आर कंट्रोल्ड बाय द माइंड. ये पांच इंद्रिय होते हैं मन के अंडर होते हैं. जैसे ये हाथ है ना, ये पांच उंगलियां हमारे पांच सेंस के बराबर है. और ये जो हथेली है बीच का पार्ट, दिस इज लाइक ए माइंड. ये पांचों उंगलियां ये माइंड के अंतर्गत होते हैं. और माइंड जो होता है वो इंटेलिजेंस के अंतर्गत होते, बुद्धि बोलते हैं हिंदी. So, बुद्धि, मन और इंद्रिय, ये सीक्वेंस है. तो इंद्रिय मन के अंदर अंतर्गत होते हैं, उसे कंट्रोल में होते हैं. और जो बुद्धि होता है वो मन को कंट्रोल करता है, ठीक है? तो अब ये बुद्धि का काम क्या है? दिस इंटेलिजेंस, व्हाट इज द फंक्शन ऑफ इंटेलिजेंस? तीन चीजें हैं, डी डी डी, द थ्री फंक्शंस ऑफ इंटेलिजेंस इन सिंपल. डी फॉर डिसीजन मेकिंग, D for determination and D for discrimination. ठीक है, decision making, determination and discrimination. ये तीन major functions हमारे intelligence के हैं. हमारे पास ये सारे. पर अक्सर हमको पता नहीं होता कि हमारे अंदर क्या है, ये body कैसा बना हुआ है, है ना, चीजें कैसी बनी, किसका function क्या, हमको पता है. हमको पता है मन होता है, बुद्धि होता है, पर किसका function क्या है? Unless we know our own system, जो हमारे बना हुआ है, तो उसको हम यूज कैसे करेंगे, राइट? कोई मशीन हम लेते हैं तो उस मशीन का हर एक पार्ट का फंक्शन क्या पता होना चाहिए, हमें कैसे काम करता है, तो पर्पस क्या है. वैसे ही हमारे अंदर का जो सिस्टम है उनको पता होना चाहिए. तो हमारा जो बुद्धि है वही डिसीजन लेता है, वो डिसीजन मेकर है मेनली. एंड डिसीजन लेने के लिए उसको डिस्क्रिमिनेट करना पड़ता है पहले, क्या सही है क्या गलत है. अनलेस हमारी बुद्धि को ये नहीं पता, अगर हम डिसीजन लेने के लिए क्या डिस्क्रिमिनेट करना पड़ेगा, सही गलत का पहचान होना चाहिए. तो डिस्क्रिमिनेशन बुद्धि का ही काम है. उसके बाद जब आप सही को पहचान, डिसीजन ले लेते हैं कि सही है, उसके बाद उस पे अड़े रहने के लिए, सही को फॉलो करने के लिए चाहिए डिटरमिनेशन. ये तीनों बुद्धि का ही काम. और मन जो है, इन जनरल जो माइंड है उसका फंक्शन है थिंकिंग, फीलिंग, विलिंग. थिंकिंग, फीलिंग्स, जो हम बोलते हैं ना फीलिंग्स, मुझे ये फील हो रहा है, आज पढ़ने का मन नहीं करता है, आज मुझे मूवी देखने का मन कर रहा है, ऐसे होते हैं ना, मन करता है, फंक्शन ऑफ माइंड. आज ये करने का मन कर रहा है, वो करने का मन कर रहा है, ये सब मन का फंक्शन है. थिंकिंग, फीलिंग, विलिंग, ये चाहिए, वो चाहिए, इच्छाएं जो प्रकट होती है मन के अंदर, ये मन में प्रकट होती है माइंड. तो माइंड इज बेसिकली स्टोर हाउस ऑफ थॉट्स, पास्ट वरीज एंड फ्यूचर ड्रीम्स, एक्सपीरियंसेस, परसेप्शंस एंड एटीट्यूड्स. ये सभी हमारे माइंड में स्टोर रहते हैं. जो भी एक्सपीरियंस हम लाइफ में लेते हैं वो सब यहाँ स्टोर होता है. किसी व्यक्ति के प्रति हमारा कोई एक्सपीरियंस आ गया, उससे झगड़ा हो गया, कुछ अच्छा एक्सपीरियंस आया, वो ये स्टोर होता है. तो नेक्स्ट टाइम व्हेनेवर वी सी हिम, वी हियर अबाउट हिम, वो जो सबकॉन्शियस माइंड के अंदर स्टोर्ड इन्फॉर्मेशन है वो आगे आ जाता है. और हमको लगता है ये अच्छा व्यक्ति है, बुरा व्यक्ति है, बेस्ड ऑन आवर एक्सपीरियंसेस, परसेप्शन. ये सभी फंक्शन जो आप देखते हो लाइफ में, ये सब मन की वजह से होता है. और जैसा मन ऑर्डर देगा वैसे हमारे इंद्रिय काम करेंगे. अब देखते हैं ये स्ट्रेस कैसे क्रिएट होता है. जी, स्ट्रेस क्रिएट होने का रीजन क्या, व्हाट इज द फंक्शनलिटी? और बिकॉज आप सब भाई साइंस के स्टूडेंट है, कोई एग्री वाला, मतलब आप सब टेक्निकल फील्ड में काम कर रहे हो, एजुकेटेड लोगों, तो हम साइंटिफिक तरीके से समझेंगे स्ट्रेस को, राइट? हाउ इट इज क्रिएटेड. सबसे पहले स्टिमुलाई होता है, मतलब कोई भी डिजायर हो सकती है, कोई भी प्रॉब्लम हो सकती है, जो भी स्टार्ट करता है, जो इंफॉर्मेशन है जो हमारे इंद्रिय उसको लेते हैं, व्हाटएवर, है ना?
तो वो इशू जो है हमारे इंद्रियों के माध्यम से इन्फॉर्मेशन इकट्ठा होता है, से हमने कुछ सुना या हमने कुछ देखा या सुनगा या फिर स्किन पे एक्सपीरियंस किया, व्हाट एवर इज स्टिमुलाई, वो हमारे सेंस उसको इन्फॉर्मेशन लेता है और इन्फॉर्मेशन पास करता है माइंड को, ठीक है ना। और ये जो माइंड है, जो मन है, ये को टेंशन आता है, भाई क्या इज इट, व्हाट टू डू नाउ, अरे ऐसा हो गया वैसा हो गया क्या करें अभी, टेंशन आता है। किसको टेंशन आता है? माइंड को। दिस टेंशन कम्स फ्रॉम द माइंड, व्हाट टू डू नाउ, एंड द माइंड जाता है किसके पास? इंटेलिजेंस के पास। बोलता भाई ऐसा ऐसा हो गया, बताओ क्या करना है अभी। अगर मान लीजिए दो ऑप्शन है, इंटेलिजेंस को उसके बारे में पहले से पता है नहीं है, कर देता है। अगर इंटेलिजेंस बोलता है उसको पता है इसके बारे में, वो सॉल्व कर सकता है, तो माइंड बोलता है कोई टेंशन नहीं, चलो भाई रिलैक्स रिलैक्स हो जाओ, है ना, डोंट वरी, इंटेलिजेंस विल टेक केयर। बट अगर इंटेलिजेंस हमारे ये बोल देता है कि मुझे इसके बारे में कुछ नहीं पता है, आई हैव नो इन्फॉर्मेशन अबाउट इट, पहली बार सुन रहा हूं मैं, पहली बार ऐसे इशू हमारे सामने आया, देन यू नो माइंड इज इन टेंशन। फिर अगर उसको नहीं पता तो रेड जोन देखिए वहां पर आता है, रेड जोन में नहीं पता है तो भैया फिर दिक्कत है, फिर अभी जो उसके वजह स्ट्रेस क्रिएट हो रहा है, थोड़ा बहुत टेंशन आ रहा है, क्या करें? तब वापस से ऑप्शन है, फिर हम इंटेलिजेंस को ढूंढते हैं क्या सोल्यूशन है इसका, देन यू गो टू समवेयर एंड टेक गाइडेंस फ्रॉम समबडी, जब प्रॉब्लम आता है, जब कुछ सोचता नहीं है किसी और से गाइडेंस लेते हैं, या फिर अलग अलग माध्यम से हम जो भी वी टेक यू नो गाइडेंस इनटू इट एंड से वी गेट अ सॉल्यूशन फॉर इट, हमको सॉल्यूशन मिल गया, सॉल्यूशन मिल गया तो फिर वापस कोई स्ट्रेस नहीं है, स्ट्रेस क्रिएट नहीं होगा, इफ यू गेट सम एक्शन प्लान वी हैव नो स्ट्रेस। पर मान लीजिए वी डोंट गेट द एक्शन प्लान, वी डोंट गेट द ना इंफॉर्मेशन, प्रॉपर गाइडेंस, देन दैट पर्टिकुलर जो स्टिमुलाई इंटर किया था अंदर इंफॉर्मेशन, वो अभी स्ट्रेस में क्रिएट हो जाता है, हमको तकलीफ देता है। जनरल मैकेनिज्म हाउ स्ट्रेस इज क्रिएटेड, कुछ प्रैक्टिकल एग्जांपल ले लेते हैं इसके लिए, लेट अस टेक सम प्रैक्टिकल एग्जांपल फॉर दिस। से फॉर एग्जांपल मान लीजिए आप अपने रूम में बैठे हो, से मैं अभी आई वाज स्टडीइंग इन हॉस्टल और वेयर एवर यू आर, है ना, तो रूम में बैठे हो और सडनली बाहर से एक बहुत बड़ा ब्लास्ट का हो जाता है, आवाज आ रही है बड़ी सी, है ना, एस्पेशली मान लीजिए कंडीशन अगर ऐसा है, एस्पेशली कंडीशन ऐसा है कि भारत में मान लीजिए युद्ध छिड़ गया कहीं से कोई देश है और लोग डिफरेंट डिफरेंट जगह बॉम्ब फेंक रहे हैं, यहाँ फेंक रहे हैं, वहाँ न्यूज वही आ रहा है ना, यहाँ बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, वहाँ बॉम्ब ब्लास्ट हुआ, अगर माहौल इस प्रकार से है और आप घर में बैठे हो और सडनली आपको जोर से आवाज आता है बहुत बड़ा ब्लास्ट होने का, माय गॉड, यू आर वरीड, तुरंत मन में क्या आइडिया आएगा? बॉम्ब ब्लास्ट का, बिकॉज वही चल रहा है सब जगह, है ना। देखो अभी तक प्रॉब्लम क्या पता नहीं है, बट देन इज अ परसेप्शन, आप इमेजिन कर रहे हो शायद ऐसा होगा, एंड इमीडिएटली देयर इज स्ट्रेस क्रिएटेड। सी स्ट्रेस इज अ रिजल्ट ऑफ इग्नोरेंस, आई विल से स्ट्रेस इज अ रिजल्ट ऑफ इग्नोरेंस, इग्नोरेंस की वजह से, मतलब जानकारी ना होने की वजह से, इंफॉर्मेशन ना होने की वजह से स्ट्रेस क्रिएट होता है, इट इज अ रिजल्ट ऑफ इग्नोरेंस। तो बिकॉज उस व्यक्ति को पता नहीं है, हमें ये नहीं पता है कि भाई एग्जैक्टली क्या है, रियली बॉम्ब ब्लास्ट है क्या, ना सडनली इसे फॉर एग्जाम्पल आई गेट अप एंड जाता हूँ और फिर से देख लेता हूँ बाहर और मालूम चला कि अरे भाई ये कोई बॉम्ब वॉम्ब नहीं है, कोई स्कूटर है, स्कूटर का टायर फट गया और आप देख रहे हो बंदा स्कूटर अपना घसीटते हुए ले जा रहा है, देन यू आर रिलैक्स, ओ माई गॉड रिलैक्स। अगर आपको कुछ दिखा नहीं तो स्टिल टेंशन, अगर आपको ये मालूम नहीं चलेगा उसके पीछे रीजन क्या है, अगर रीजन नहीं मालूम चलेगा, नॉलेज नहीं मिलेगा उसके पीछे का, तो फिर वो स्ट्रेस में क्रिएट हो जाएगा, क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ क्या हुआ, ये टेंशन क्रिएट होगा, दैट इज कॉल्ड स्ट्रेस। ये छोटा सा एग्जांपल था, ऐसे अलग अलग प्रकार स्ट्रेस क्रिएट होते हैं। लेट अस सी, आज हम इसके अंदर बात करेंगे अलग अलग बातें, किस लिए हम लाइफ में बहुत सारे स्ट्रेस हम खुद ही क्रिएट कर लेते हैं जी, मैक्सिमम जीवन में जो परेशानियां हैं वो हम खुद क्रिएट कर लेते हैं, हम महान। तो क्या कंडीशन है, क्या सिचुएशन जहां पे स्ट्रेस क्रिएट होता है, क्यों क्रिएट होता है, और वो स्ट्रेस से अगर आपको रिलीफ चाहिए, उससे बचना है तो क्या करना है, आगे हम देखेंगे। इससे पहले कि हम आगे, बड़ी छोटी सी एक्टिविटी, आप बस अपने आप को इन सिचुएशंस में इमेजिन करिए, उस वक्त आप खुद एज ए पर्सन, बिकॉज इतने सारे लोग यहाँ पे है, हर एक जन अपने आप को उस सिचुएशन में इमेजिन करिए कि आप उस टाइम कैसे रिएक्ट करेंगे, आप बस नॉर्मल रिएक्शन देंगे और ये ओवर रिएक्टर, सम पीपल जस्ट रिएक्ट, सम ओवर रिएक्ट फॉर एवरीथिंग। सो व्हाट डू यू डू, आप करने क्या वाले हैं, आप देखिए
just for exercise before you go ahead. Stress को और feel कर लेते हैं. Just see slides. See situation आपका है जहां पे आप पुणे जैसे सिटी में जब फुल ट्रैफिक के अंदर रश पीरियड में आप ड्राइविंग कर रहे हो उस टाइम कैसा लगता है. यू वांट टू गो समवेयर अर्जेंटली. मान लीजिए आपका कॉलेज का टाइम हो गया या आपको कोई एग्जाम देना है एंट्रेंस एग्जाम वहां जाने वाले हो और बीच में इतना ट्रैफिक हो गया इतना रश पीरियड में आप ड्राइविंग करके जा रहे हो टाइम का टेंशन उस टाइम कैसा होगा कैसा रिएक्शन होता है ना क्या स्ट्रेस क्रिएट होता है उस वक्त. Something like your last moment assignment. How do you feel? Something like this. अंदर का reaction बाहर आ रहा है. ये over reaction है, right? You get say for example अभी exam आपके सर के ऊपर है. Exam आ गया और सर teacher लोग आपको extra बहुत सारे journals लिखने के लिए बोल रहे हैं, assignments दे रहे हैं, इतना सब लिखने का काम दे दिया. और last moment में सब बता रहे हैं. पहले क्यों नहीं बताया? Yeah? अभी exam नजदीक आ गया. अभी आप सब कुछ बता रहे हैं. Exam के लिए पढ़ाई करेंगे इसके करें. Just imagine how do you react? या फिर something you misplaced. कुछ घर मिसप्लेस हो गया है आपका कॉलेज में क्लास में. से यू मिसप्लेस्ड योर हॉल टिकट बिफोर द एग्जामिनेशन. हाउ डू यू फील? आई होप आर यू आर एबल टू कनेक्ट राइट व्हाट आई एम सेइंग. समथिंग लाइक दिस यू नो थोड़ा एक कॉर्पोरेट लेवल पावर पॉइंट था बिकॉज वी की कॉर्पोरेट सेमिनार्स आल्सो इन डिफरेंट कंपनीज एंड ऑल तो इसमें थोड़ा मिक्स्ड है. वर्क लेवल का यहाँ पे एग्जाम्पल्स भी है. See, in this case, you can just imagine like, you know, some people are incompetent. Most of them, kya hota hai? Because sab bachche particular course kar rahe hain, usse hum bhi kar rahe hain, ya karna hai, usse liye karna hai. To hum us particular kshetra mein chale jate hain, par actually wo kar nahi paate. Wo study humse hota nahi hai. Especially when you go to somewhere, when you're incompetent. Us kshetra mein aapka parangat nahi hai, you cannot do it, you're seeing difficulty in it. And lot of expectations hai, aapke parents ke, teachers ke, to us time kaisa lagta hai? या फिर योर ब्लेम फॉर समथिंग जो आपने किया नहीं है. आप निरपराधी हो. आपने गुनाह नहीं किया. आपने वो मतलब कुछ ऐसा कुछ किया नहीं है पर आपको ब्लेम किया जा रहा है. यू हैव डन इट. हाउ डू यू फील इट एस्पेशली व्हेन नॉट डन एनीथिंग रॉन्ग बट स्टिल यू आर ब्लेम फॉर इट है ना. सो ये सब चीजें लाइफ में छोटे छोटे एग्जाम्पल्स जहां पे वो हमारा क्या करता है स्ट्रेस क्रिएट करता है. And especially most often, जब हम कुछ लाइफ में अपेक्षाएं करते हैं कि हमें जीवन में इससे रहना है ऐसा रहना है एंड आई वॉन्ट टू एंजॉय माई लाइफ इन दिस पर्टिकुलर वे और जब हमारे एंजॉयमेंट के साधन हमारे जो सोच हमारे ड्रीम्स है ऐसा ऐसा होना चाहिए जब वो फुलफिल नहीं होते हैं ना तब especially आता है frustration. और जब frustration आता है तो गुस्सा भी आता है ना. तो उस टाइम फिर हम क्या करते हैं वो पता नहीं. So most often when we get frustrated when our attempts to enjoy get failed. That also a reason why many of them ये कभी अपने अपमान हो जाता है insult feeling ये सब चीजें बहुत आजकल matter कर रहा है. थोड़ा सा किसी teacher ने insult कर दिया कोई student का. I remember when I was in a before starting my own institute when I came to Ahmednagar the first time. I was in an engineering college as a teacher. I joined for a year. So that time I was made the examination in charge. The exam cell में there was 2-3 boys they were like doing cheating. I caught them. मैंने उनको पकड़ लिया. मैंने exam से बाहर paper ले लिया मैंने. And I was too strict that time. The initial phase में ऐसा होता. And they said, sir, देख लेंगे आपको हाँ. हम gang लाके मारेंगे आप. आपको पता नहीं है हम कुंडनगर area के. ऐसे ऐसे बहुत है ना धमकी देते. Then when you get frustrated, तब गुस्सा आता है. जब आपको इंसल्ट होगा आपको कड़ा कर दिया बोल दिया तुम कॉपी कर रहे हो सबके सामने बोल दिया गुस्सा आ गया. आजकल बहुत इंसल्ट फीलिंग है राइट. एवरी स्मॉल स्मॉल थिंग नॉट डिस्टर्बिंग अस है ना. हर छोटी छोटी चीजें वो कोई हमसे रूड बिहेवियर कर देता है तो बहुत गुस्सा आता है. ये सब चीजें हमारे स्ट्रेस के कारण बन गए और फ्रस्ट्रेशन के कारण बन गए है ना. इमोशनली हम बहुत डिस्टर्ब है आज. पीपल आर क्वाइट फ्रस्ट्रेटेड विद एवरीथिंग इन देयर लाइफ. And with all small, small things. Now, in sometimes some people just react and some overreact to things. ठीक है. Problem is that we want to control everything. हम चाहते हैं ना हर चीज को हम अपने तरीके से करें. जीवन में हमारा जीवन सब हमारे हिसाब से. When we see a movie, we think that मेरा भी ना पापा ऐसा होना चाहिए, मम्मी ऐसा होना चाहिए. I should have a heroine like this. I should have a hero like this. And I have a job होना चाहिए.
ऐसा ये होना चाहिए वो होना चाहिए वी ड्रीम अ लॉट मोस्ट ऑफन एंड वी हैव आवर ओन सो मेनी है ना परसेप्शंस अबाउट आवर ओन लाइफ हमारा जीवन ऐसा होना चाहिए और हम सोचते हैं जैसे हम सोचते हैं वैसे सब कुछ होना चाहिए उसी को मैं हैप्पीनेस बोलता हूँ उसी को मैं सही जीवन बोलता हूँ हमेशा ऐसा होना जरूरी नहीं है मोस्ट ऑफन व्हाट हैपेंस इज जो भी हम सोचते हैं उसका उल्टा ही हो जाता है स्पेशली मोस्ट ऑफन ऐसा होता है स्मॉल एग्जाम्पल लेते हैं तो जिसमें मुझे याद आता है ना इन चाइल्डहुड व्हेन वी यूज्ड टू ना गो टू स्कूल्स स्कूल जब जाने के लिए हम निकलते तभी बारिश हो जाती बारिश इतना बारिश है ना परेशान जैसे हम स्कूल पहुंच जाते थे बारिश रुक जाती थी समटाइम ऐसे भी होता है आपको भी एक्सपीरियंस होगा अगर मुझे जाना है आई वांट टू गो टू है ना राउरी राउरी के लिए मैं देखता हूँ बस राउरी का बस आता ही नहीं है बीड़ के बस बहुत आते हैं राउरी के बस नहीं आता बीड़ के लिए जाना है तो राउरी के बहुत सारे बस आएंगे बीड़ के बस नहीं आएगा दिस लाइफ मतलब दिस वर्ल्ड मेनी थिंग्स आर स्मॉल स्मॉल थिंग्स कैसा लगता है वी आर फ्रस्ट्रेटेड विद एवरीथिंग सो मेनी थिंग्स एस्पेशली नाउडेज यू सी लोग बोलते हैं अभी कोरोना चल रहा है बहुत सारा स्ट्रेस है कंडीशन ऐसे इसी इवन विदाउट कोरोना अगर आप स्टडी करेंगे आप सब यहाँ पे यूथ है यू कैन स्टडी गूगल में आप कर सकते हो स्टडी करिए जितने लोग कोरोना के बाद लोग नहीं मरे द पीपल हु डिड नॉट डाई विद कोरोना कोरोना से जितने लोग नहीं मरे है ना उससे अधिक लोग हर साल सुसाइड करके मरते फ्रॉम लास्ट फ्यू इयर्स यू कैन चेक सुसाइड से मरने वाले लोग ज्यादा है एज कंपेयर टू पीपल हु डाइड विद द कोरोना वायरस आज कोरोना वायरस में तो चिंतित है लोग वी शुड वरी अबाउट इट वी शुड फाइंड सॉल्यूशन फॉर इट 100% बट देन समवेयर आई फील यू नो द एवरी ईयर इतना सारा वो भी यूथ पीपल जो सुसाइड से मैं बात कर रहा हूँ यूथ की बात कर रहा हूँ स्पेशली यूथ का सुसाइड रेट बढ़ चुका है इतने सारे यूथ हर साल सुसाइड करने का रीजन क्या है इसके बारे में कोई सोच नहीं रहा है व्हाट इज द मेजर रीजन फॉर सो मेनी यूथ डाइंग एवरी ईयर यू नो वन सिंगल रीजन इज स्ट्रेस मतलब द स्ट्रेस कुड बी बिकॉज ऑफ सो मेनी थिंग्स डिफरेंट फैक्टर्स व्हाई दे डाई बट देन इफ आई जस्ट कनेक्ट विद वन सिंगल वर्ड दैट इज कॉल्ड एज स्ट्रेस स्ट्रेस बिकम्स द रीजन फॉर सो मेनी डेथ्स ये स्ट्रेस नामक वायरस से लड़ने के लिए हम क्या कर रहे हैं ये बहुत बड़ा प्रश्न एंड स्पेशली यू सी नाउअडेज़ पीपल यू नो दे फियर द फेलियर्स मेनी पीपल एंड दे कमिट सुसाइड बिकॉज़ ऑफ यू नो द फियर ऑफ द फेलियर इन देयर लाइफ दे बिलीव दैट मुझे ऐसा करना है आई रिमेंबर इन एनआईटी वारंगल स्पेशली वी हैव एवरी सिक्स मंथ्स हर सेमेस्टर में एक तो भी डेथ कंफर्म है सुसाइडल डेथ हर स्टूडेंट एक सेमेस्टर में एक डेथ तो होना ही जब तक कोई बिल्डिंग बुजपूत के मर जाता है कोई आत्महत्या कर लेता है Why? The pressure of the studies, है ना? To some people, and some people, you know, I remember one student in my own academic time, there was a girl, she was first in her, you know, first year, वो first आई थी second year में first आई थी third year में before the exam she got sick, बीमार पड़ गई थी तो थोड़ा सा पढ़ाई उतना अच्छे से हुआ नहीं था she did not you know well studied that time because of the ill health तो उसके वजह से उसके एग्जाम्स थोड़े उतने अच्छे नहीं इतने पहले वो लिखती थी अभी रिजल्ट आया भी नहीं था but she caught a tension that कहीं इस साल में सेकेंड या थर्ड ना आ जाऊं कॉलेज में दो साल कॉलेज स्टॉप किया एंड आई हर्ड दैट लेटर ऑन द पेरेंट्स we got information they said that she is first from her first standard बोले पहले से लेके आज तक अभी वो सेकेंड रैंक नहीं आई बोले उनके स्कूल के अंदर तो स्कूल में उसने फर्स्ट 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 मेंटेन किया डिस्ट्रिक्ट में हर जगह टॉप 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 करके एनआईटी के अंदर वो आई है यहाँ भी फर्स्ट ईयर में टॉप करी सेकंड ईयर में टॉप करी अब उसको डर लग रहा था कि कहीं मैं सेकंड या थर्ड ना आ जाऊं और उस डर को वो सहन नहीं कर पाई शी कुड नॉट बेयर दैट यू नो थॉट दैट शी कैन बी सेकंड और थर्ड इन द रिजल्ट्स तो शी कुड नॉट इवन यू नो हैव पेशेंस टिल रिजल्ट्स रिजल्ट आने तक का भी वो इंतजार नहीं कर पाई शी कमिटेड suicide not able to manage the stress can you imagine hum to sochte hain ye pass ho gaye to bahut ho gaya hai na matlab ye boss sir sochte hain yaar pass ho gaye to all clear ho gaye to bahut badi baat ho gayi aur ye bhai college ki top kar rahi hai first rank la rahi hai second aane ke dar se maut kar liya usne heart attack sorry she committed suicide boss sir log aise they
दे आर नॉट एबल टू फेस द फेलियर्स. बड़ा फेलियर नहीं है उसके लिए, उसके लिए इतने था कि वो फर्स्ट सेकंड. मैं बोलता हूँ अगर भाई कोई फेल भी रहता है ना, कोई फर्स्ट आया उसका फेल हो गया तो भी क्या दिक्कत है, यू स्टडी एवरीथिंग. नो, लाइफ में और बहुत कुछ हम कर सकते हैं, कभी कभी तो फेलियर को भी झेलना चाहिए. हर बार सक्सेस ही जीवन में आएगा जरूरी नहीं. जिस प्रकार सक्सेस को हम इनवाइट करते हैं ऐसे अपने बाहों में, एकदम खुले बाहों में सक्सेस आ जाए मेरे साथ, वैसे लाइफ में फेलियर्स को भी एक्सेप्ट करते आना चाहिए. वी शुड बिकम दैट स्ट्रांग टू एक्सेप्ट इवन द फेलियर्स विद द सेम गट्स विद विच वी एक्सेप्ट द सक्सेस. बट नाउडेज वी सी मोस्ट पीपल कैन नॉट एक्सेप्ट फेलियर्स इन देयर लाइफ. वो बोलते हैं आई एम ऑलवेज अ विनर, मुझे हमेशा जीतना है, कभी हारना मुझे पसंद नहीं है, हारना पसंद नहीं. नहीं हारना भी जानबूझ के नहीं हारते हैं, पर जब हार गए तो उसे एक्सेप्ट करने का आना चाहिए. बिकॉज आज की बात की तो एक बहुत कॉम्पिटिशन है, तो यू शुड एक्सेप्ट टू यू नो दिस फेलियर्स ऑल्सो इन आवर लाइफ. द मोस्ट ऑफ पीपल आर नॉट एबल टू एक्सेप्ट दिस काइंड ऑफ थिंग्स. हमें समझना चाहिए हमारे हाथ में सिर्फ हमारे एफर्ट्स है. आप कोई भी है ना चीज करने के लिए जाइए, कोई एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, लाइफ में कोई गोल रख के आप चल रहे हो आगे ये मुझे अचीव करना है, तो हम क्या कर सकते हैं जो हमारे हाथ में क्या है उस चीज को अचीव करने के लिए जो एफर्ट्स हम डाल सकते हैं वो हमारे हाथ में. कर्म करना हमारे हाथ में, रिजल्ट हमारे हाथ में. वी मस्ट अंडरस्टैंड कि जो भी अचीवमेंट लाइफ में है वो सिर्फ उसके लिए मैं अकेला कारण नहीं हूं. देयर आर सम अदर थिंग्स ऑल्सो एक्टिंग. भगवान नामक चीज भी कोई तो है, गॉड फैक्टर भी है. एक मेरा एंडेवर फैक्टर और एक गॉड फैक्टर, दो फैक्टर काम करते हैं, कर्म फैक्टर बोलते हैं. सो आई शुड पुट माय बेस्ट, दैट्स इन माय हैंड. तो जो मेरे हाथ में है उसके लिए बेस्ट एफर्ट्स करूं मैं, जो मेरे हाथ में नहीं है उसकी चिंता मैं बिल्कुल ना करूं. तो प्रॉब्लम क्या है, हम चिंता हमेशा उसका ही करते जो हमारे हाथ में नहीं होता. एंड वी गेट फ्रस्ट्रेटेड विद ऑल दोस थिंग्स. नाउ लेट अस टॉक अबाउट सॉल्यूशन बिकॉज़ वी आर इन लेस टाइम. ऐसे डिस्कस करने चले सेशन को दिस ऑफ 3 टू 4 आवर्स वर्कशॉप, बट बिकॉज़ एक घंटे सेशन में कदम करना है तो वी गोइंग शॉर्ट. लेट अस टॉक अबाउट द सॉल्यूशंस फॉर दिस. टुडे आई एम पुटिंग अप हियर, यू विल सी आई सेड 12 टिप्स राइट, 12 टिप्स फॉर कन्वर्टिंग स्ट्रेस टू स्माइल. तो एस्केप, ई एस सी ए पी ई, कितने हो गए, 6 हो गए. ईच वन ऑफ दीस विल डिस्कस, हर एक जो पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है इसको हम डिस्कस करेंगे. Escape stress is our formula. 12 tips to get rid of stress, you're converting stress into smile. As you see here, escape stress, the 12 alphabets, and har ek meaning yahan pe diya, one by one discuss karte hain. This is one by one in short. Sabse pehla hai expectation, E for expectation. As I already said in the beginning, most often we keep expecting a lot from everybody. हम हर व्यक्ति से हम भी expect करते हैं. We get frustrated with others' expectation and we too expect from people a lot. हम हमारे जीवन में हर एक व्यक्ति जो हम जुड़े हुए हैं उन सबसे कुछ ना कुछ अपेक्षा करते हैं. I remember somebody was sharing with me, one of my senior, a good exercise about this when we were discussing. He said एक बार उनकी मैडम ने उनको बोला कि आप वो सारे क्वालिटीज के पेपर में लिखिए जो आप चाहते हैं कि अपने दोस्त के अंदर आपका होना चाहिए, आपका जो बेस्ट फ्रेंड है, जो आपका गुड फ्रेंड है, उसमें ये सारे क्वालिटी होना चाहिए, है ना, राइट इट डाउन. तो सबने, सब बच्चों ने लिखा, है ना, मेरे दोस्त में ये होना चाहिए, अच्छा होना चाहिए, इसके अंदर ये होना चाहिए, डिफरेंट गुड क्वालिटीज, जो भी अच्छे गुण जितने भी आप सोच सकते हो वो सभी सभी उसने लिख दिए सब बच्चों ने. तो ही सेड माय फ्रेंड, है ना, माय सीनियर, ही सेड दैट मैंने भी एक 20-25 क्वालिटी लिखे थे. एंड देन मैडम को सबमिट करने के लिए मैडम बोली वेट अ मिनट, अब ये लिस्ट आपके पास रखो, अब आप सब सोचिए कि इनमें से आपके अंदर कितने क्वालिटी है, है ना, इनमें से आपके अंदर कितने गुण हैं. तो उन्होंने बोला जब मैंने देखा वो लिस्ट तो मुझमें से 4-5 ही क्वालिटी थे उसके अंदर जेन्युइनली. तो मैडम बोली अगर तुम्हारे अंदर, तुमने जो 20-25 का लिस्ट बनाया उसमें 4-5 गुण ही तुम्हारे अंदर अच्छे गुण है, तो हाउ कैन यू एक्सपेक्ट फ्रॉम अदर सो मेनी गुण, सो मेनी क्वालिटीज. जब हमारे अंदर भी अच्छाइयां भी है, कमियां भी है, पर दूसरों से हम बहुत ज्यादा एक्सपेक्टेशन करते हैं.
with our friends we expect, with our teachers we expect, है ना, यहाँ पे टीचर्स भी हो स्टूडेंट्स भी, पता नहीं है ना, टीचर तो स्टूडेंट्स एक्सपेक्टेशन करते हैं कि हमारे बच्चे ऐसे होने चाहिए, इतना स्कोर आना चाहिए, इतना ऐसा होना चाहिए, है ना, पेरेंट्स एक्सपेक्ट करते हैं अपने बच्चों से कि हमारे बच्चे हमारे ड्रीम्स फुलफिल करना चाहिए, है ना, बच्चे पेरेंट्स एक्सपेक्टेशन करते हैं कि हाँ पेरेंट ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, हमारे लिए ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, कॉलेज हमारे लिए ऐसा ऐसा फैसिलिटीज करना चाहिए, वो कॉलेज को देखो, ये कॉलेज को देखो, ना एवरीबडी कीप ऑन एक्सपेक्टिंग अ लॉट, पीपल एक्सपेक्ट फ्रॉम अस एंड वी एक्सपेक्ट फ्रॉम पीपल, एंड एक्सपेक्टेशन जब फुलफिल नहीं होता है तो आता है फ्रस्ट्रेशन, जब एक्सपेक्टेशन फुलफिल नहीं होता है तो आता है फ्रस्ट्रेशन, तो उसका मीनिंग एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, पर हमको पता है कितना करना चाहिए और किससे कितना करना चाहिए, वी शुड नो, आई शुड नो हाउ मच टू एक्सपेक्ट फ्रॉम whom. से फॉर एग्जाम्पल आई हैव डिफरेंट एम्प्लॉइज वर्किंग अंडर मी, मेरे पास बहुत सारे लोग काम करते हैं मेरे अंडर में, तो आई सी दैट अरे इसका स्किल क्या है, अच्छा बिकॉज हर एक के अंदर कुछ ना कुछ स्किल होगा, अब इस बंदे को मैंने एक टेक्निकल वर्क के लिए रिक्रूटमेंट किया था, है रियल एग्जाम्पल मेरे पास है, एक पर्सन I recruited 3 months back for a technical reason, है ना, वो काम करने के लिए, but I see him getting failed every time, जो भी मैं काम करता हूँ वो हमेशा ढंग से करता नहीं था, और really we also get frustrated, right? वो इतना गुस्सा आया था मुझे भी, because when we expect from somebody and the expectation fulfill नहीं होता है तो आता है frustration, गुस्सा आता है, then I calm down, what to do now, because गुस्से में मैं कोई decision लूंगा तो कोई फायदा नहीं है, then we understood what to do. इसका स्किल वहां पे नहीं, मैंने समझा परका उसको समझा कि इसका स्किल वहां है ही नहीं, ही इज स्ट्रगलिंग अ लॉट, ही इज नॉट एबल टू गिव हिज बेस्ट, एक काम करते हैं उसके स्किल के अनुसार मैं डिपार्टमेंट चेंज कर देता हूँ, जो चीज वो करता उसके से डिस्कस किया मैंने, भाई तुम्हारा स्किल क्या है, तुम क्या पसंद करते हो, है ना, फिर जो उसके ऊपर के मेरे एम्प्लॉय जो उनको एडमिनिस्ट्रेशन में देखते हैं उनसे मैंने पता किया, उनके मित्र से पता किया, अच्छा इसका ये स्किल है, आई शिफ्टेड हिम टू दैट डिपार्टमेंट, नाउ ही इज डूइंग वेल. Now I cannot expect him that thing which he cannot do. मुझे उतना ही expect करना चाहिए इतना वो कर सकता है. अगर मैं उतना ही expect करूँगा, मैं भी कुछ, वो भी कुछ. अगर I expect more than what he can do, then neither of us will be happy. तो expectation कितना करना है हमें पता होना चाहिए. Second point is escape का success right wrong definition. तो बहुत बार हम खुद ही अपना परसेप्शन बना लेते हैं लाइफ में सक्सेस क्या है. आई वॉन्ट टू बी सक्सेसफुल इन लाइफ, मुझे जीवन में सक्सेसफुल होना है, परंतु सक्सेस का डेफिनेशन क्या है इसका परसेप्शन हम खुद ही बना लेते हैं, मेरे हिसाब से सक्सेस मतलब ये, एंड व्हेन वी डोंट अचीव इट अगेन यू आर फ्रस्ट्रेटेड. सो एक्चुअली व्हाट इज सक्सेस वी डोंट नो. मेनी टाइम्स पीपल जस्ट थिंक अचीविंग ए 2 BHK फ्लैट इज ए सक्सेस, समथिंग If just I can earn 1 lakh rupees per month, it's a success. है ना? If I get admission into IIT, IIM, मैं CAT के exam दूंगा, after my so-and-so this, and if I get into it, it's success. Something I'll give UPSC, MPSC, if I crack it, it is a success. So everybody has their own definition of success. But then, you see, what we believe, as I said in the beginning also, endeavor put करना हमारे हाथ में है, वो हमको मिलेगा नहीं मिलेगा इसका कोई गारंटी नहीं है. देखिए अगर मान लीजिए फॉर एग्जाम्पल कैट का एग्जामिनेशन आप आफ्टर ग्रेजुएशन देते हो फॉर MBA एंड ऑल दिस थिंग्स, नाउ नो यू नो कैट अप्रोक्सिमेटली, नाउ आई डोंट रिमेंबर बट इन माय टाइम्स अराउंड 1.5 लाख पीपल टू सिट फॉर द कैट एग्जामिनेशन, बट द नंबर ऑफ सीट्स अवेलेबल इन IIMs, बिकॉज IIMs में MBA करना है वो सबका ड्रीम होता है. Now, IIM में MBA करने के लिए अराउंड सम 700 टू 1000 सीट्स होंगे, बढ़ गए होंगे अभी फिलहाल 1000 तो हो चुके, 1000 पकड़ लीजिए आप, है ना, तो 1.5 लाख बच्चों में सिर्फ 1000 को ही मिलता है, तो उसका मतलब ये है क्या जिनका सिलेक्शन नहीं वो सब बेवकूफ है, क्या वो अनसक्सेसफुल है? बिल्कुल नहीं. हो सकता है उनमें से वो जिनको सिलेक्शन नहीं, उनमें से ऐसे भी बहुत सारे बच्चे होंगे जिन्होंने अपना बेस्ट एफर्ट्स दिया है, उनके पास ग्रेट नॉलेज इन्होंने एक्युमुलेट किया है. सम ऑफ देम व्हाट दे विल डू देयर राइट GRE और TOEFL, और जो यहाँ पे उन्होंने वोकैबुलरी जो तैयारी उन्होंने किया है एक्युमुलेट किया है फॉर दिस कैट, वो उनको वहां काम आ जाता है. दे गेट सक्सेस देयर बेस्ड ऑन द प्रिपरेशन ऑफ कैट, है ना, कैट की तैयारी से भले ही कैट में सिलेक्शन नहीं हुआ पर कहीं और सिलेक्शन हो गया, GRE में सिलेक्शन हो, TOEFL में सिलेक्शन हो गया, लेकिन
पैदा होगा, बट हमारा परसेप्शन को हमें चेंज करना पड़ेगा, है ना। वी आर जस्ट चेंज द परसेप्शन, द वे वी लुक एट थिंग्स, हम किस प्रकार से उन चीजों को देखते हैं, बस इसमें बदलाव लेके आना है। हम अगर अड़े बैठेंगे नहीं यही चाहिए यही सक्सेस है और कुछ बाकी सब बकवास है, तो फिर वही प्रॉब्लम्स क्रिएट होंगे। सो वी नीड टू अंडरस्टैंड द राइट वे ऑफ सीइंग द सक्सेस। द थर्ड थिंग इज कंपैरिजन, सी फॉर कंपैरिजन, दिस इज आल्सो ए ग्रेट कॉज फॉर स्ट्रेस। इफ यू वांट टू रिमूव स्ट्रेस देन रिमूव अनहेल्दी कंपैरिजन। वी नीड टू कंपेयर बट वी नीड टू हैव ए हेल्दी कंपैरिजन। अनहेल्दी कंपैरिजन नहीं होना चाहिए। मतलब क्या, कोई हमारे कॉलेज में मान लीजिए ये मस्त पढ़ाई कर रहा है, खतरनाक पढ़ाई कर रहा है, ये आगे बढ़ रहा है, पर मैं नहीं कर पा रहा हूं, तो मैं इसको कैसे नीचे खींचूं। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो सेट्स में क्रैप्स, क्रैप्स तो एक क्रैप्स को हिंदी में क्या बोलते हैं, आई डोंट नो, जो क्रैप्स होते हैं अगर उनको आप एक बर्तन में डाल दो ओपन वेसल के अंदर, तो आप जिंदा क्रैप्स को ऐसे ओपन वेसल रख दो, कोई बाहर नहीं जाएगा। पता है क्यों? बिकॉज जैसे एक क्रैब बाहर निकलने की कोशिश करता है, दूसरा जो क्रैब है केकड़ा, राइट, यस केकड़ा, तो दूसरा केकड़ा है, वो केकड़ा जो है उस क्रैब के पैर पकड़ के नीचे खींच देता है। इसको बोलते हैं क्रैब मेंटेलिटी। तो इंसानों के अंदर भी एक क्रैब मेंटेलिटी आ गया है। अगर मैं आगे नहीं बढ़ पा रहा हूं जीवन में, तो ये आगे बढ़ रहा है, इसको भी बढ़ने नहीं दूंगा। मुझे अगर टॉप में रहना है तो इसको नीचे खींचने से क्रैब मेंटेलिटी। मैं जीवन में आगे नहीं बढ़ रहा हूं, मैं ये सोचता हूँ मुझे टॉप में रहना है, ये मुझसे आगे जा रहा है, तो इसको नीचे खींच दो, खत्म बात, मैं टॉप में ही रहूंगा। इतना सिंपल है, दिस इज अ क्रैब मेंटेलिटी। एंड व्हेन वी हैव दिस काइंड ऑफ मेंटालिटी, दिस काइंड ऑफ कंपेयरिंग, अनहेल्दी कंपेरिजन, तो ऑब्वियसली बात है हमारे जीवन में स्ट्रेस और नेगेटिविटी पैदा होता है। देन व्हाट काइंड ऑफ कंपेरिजन वी मस्ट हैव, वी मस्ट हैव ए हेल्दी कंपेरिजन। व्हाट इज हेल्दी कंपेरिजन? यू कैन टेक मोटिवेशन इफ यू सी समबडी इज गोइंग इन लाइफ, अरे बहुत अच्छा कर रहा है हमारे क्लास के अंदर, he is doing brilliant, amazing, he is doing so many researches, है ना, क्या बुद्धि है यार इसके पास, क्या काम कर रहा है, एक काम करते हैं इससे मोटिवेशन लेते हैं, how he is doing it, है ना, उससे जाके बात करें कैसा कर रहा है, क्या कर रहा है, we go and associate with him, उससे फ्रेंडशिप करते हैं, ईर्ष्या करके दुश्मनी में डालते हैं, उससे फ्रेंडशिप करेंगे, उससे मोटिवेशन लेंगे, इंस्पिरेशन लेंगे और सोचेंगे हम भी कुछ करना है, हमें भी ऐसा कुछ करना है, लेट अस मी डू समथिंग better the way he is doing, let us take inspiration to do yourself something better, hai na, ya sabse best batao kya hai, sabse best hai compare with your own self, tension hi nahi, and that is the best way of growing through life. Some people grow through life, some people go through life, but few among those lakhs and lakhs of people, they just don't go through life. Most of you guys go through, hey, चल रहा जीवन चल रहा, आगे बढ़ते रहो, हंसी मजाक में निकल गए। So some people grow through life. The difference is grow, G-R-O-W. Some people go through, G-O-G-O. Every moment they see, am I better than yesterday? क्या कल से आज मैं कुछ बेहतर हूँ? मेरे अंदर कुछ इंप्रूवमेंट आया है? क्या मैंने कुछ बेहतर किया है? Every week we analyze. I'm personally analyze every week myself. कि last week मैं क्या था, इस week में क्या हूँ? मैंने अपने संस्था के अंदर क्या कंट्रीब्यूशन दिया है, समाज के लिए मैंने क्या कंट्रीब्यूशन दिया है, खुद के परिवार के लिए मैंने क्या कंट्रीब्यूशन दिया है, क्या मैं पहले से बेहतर हूं कि पहले से मैं नीचे जा रहा है, इफ आई एम गोइंग डाउन आई डोंट वरी अबाउट इट, आई कैन गो अप, राइट। सो बेस्ट इज कंपैरिजन विद आवर ओन सेल्फ। वो पिक्चर में बोलते हैं ना सुल्तान, सुल्तान पिक्चर है ना, राइट, इसका वो सलमान खान का, समटाइम्स द मूवीज गिव वेरी गुड मैसेज। सुल्तान बोलते हैं ना, सुल्तान को सिर्फ सुल्तान ही हरा सकता है, समथिंग लाइक दैट। आपको अपने आप से कंपेयर करना है, अपने आप से बेहतर बनते जाओ, आपके जीवन के अंदर आप खुश रहोगे, किसी और से अनहेल्दी कंपैरिजन मत करिए। द नेक्स्ट इज एक्नॉलेज गुड फॉर्च्यून्स विद ग्रेटिट्यूड। मोस्ट ऑफन पीपल सी व्हाट आई डोंट हैव, मेरे जीवन में क्या नहीं है, अरे मेरे पास ये नहीं है, मेरे पास वो नहीं है, भगवान ने मुझे ये नहीं दिया है, मेरे पेरेंट्स ने मुझे ये नहीं दिया है। वी ऑलवेज वरी अबाउट व्हाट वी डोंट हैव, कम ऑन, just change your attitude, just change the way you're seeing it, just see what all things you have jo bahut logon ke paas nahi hai. Are aapke parents ne aapko one of the good colleges mein admission diye, jahan to diya, you are studying something, you are doing degree, kitne logon ko education ke liye paise hi nahi hai, wo padhna chahte hain par fir bhi unka admission ko college ke andar nahi, kitne log qualify nahi hue padhne ke liye,
कितने लोग बुद्धि चलता ही नहीं है पढ़ाई में, है ना, वो सबसे कम बेहतर है. सी व्हाट गुड फॉर्च्यून्स यू हैव गॉट. आई रिमेंबर वन ऑफ माय फ्रेंड सेड इन द कॉलेज, है ना, ही गॉट इनटू दिस विप्रो. विप्रो में उसको सिलेक्शन हुआ था. एंड आफ्टर दिस सिलेक्शन ही केम, यू नो, दे वर सेइंग कांग्रेचुलेशन, बोलते ना कांग्रेट्स, सिलेक्शन हो गया विप्रो में, है ना, गुड पैकेज. ही वाज मोरोस, ही वाज नॉट हैप्पी. तुम विप्रो में सिलेक्शन हो गया फिर तुम क्यों इतने परेशान हो, खुशी की बात है, पार्टी दो भाई. वो बोलते यार क्या पार्टी, मैंने माइक्रोसॉफ्ट का इंटरव्यू में फेल हो गया, मुझे जाना था माइक्रोसॉफ्ट में, इंटरव्यू दिया मैंने फेल हो गया, वहां पे विप्रो में चला गया. विप्रो छोटी कंपनी थोड़ी है. मैंने बोला यार वही, और यू नो सीइंग दैट जो आपके पास नहीं है, माइक्रोसॉफ्ट में सिलेक्शन नहीं हुआ, इस बात को सोच सोच के खुद को स्ट्रेस क्यों दे रहे हो. अरे ये सोचो ना, अरे तुम आज एनआईटी वरंगल में हो, कितने बच्चे एनआईटी सिलेक्शन होता है, लाखों लाखों बच्चे एग्जाम देते हैं, उनमें कुछ हजारों बच्चों का सिलेक्शन एनआईटी के अंदर होता है. यू आर वन ऑफ द मोस्ट फॉर्चुनेट वन टू बी एनआईटी वरंगल, एंड देन यू एंटर्ड इनटू थ्रू कैंपस प्लेसमेंट. कितना अच्छा से होगा, कितने लोगों का प्लेसमेंट जॉब के लिए लोग मगजमारी, कितना अनएम्प्लॉयमेंट भारत के अंदर है, एंड यू आर प्लेस्ड इन वन ऑफ द मल्टीनेशनल कंपनी विद अ वेरी गुड पैकेज. तो बी हैप्पी अबाउट व्हाट यू हैव, जो तुम्हारे पास है, जो फॉर्चून तुमको मिले हैं उसके लिए ग्रेटफुल कृतज्ञ रहो और उसके लिए खुश रहो. बस अपना सोच बदलना है. पर अक्सर लोग सोचते कैसे हैं, हमारे पास क्या नहीं है, ना, उसके पास ये है, इसके पास ये है, उसके पास ये है, मेरे पास ये नहीं है. तो जो नहीं है, नहीं है सोच के हम परेशान रहते हैं, पर जो हमारे पास है वो सोच के हम खुश भी रह सकते हैं. यू शुड लर्न टू एक्नॉलेज द गुड फॉर्च्यून्स विद अ ग्रेटफुल हार्ट. बिकॉज़ समबडी सेड, if you are not grateful for what you have received, if you are not grateful for what you have received, then you are a great fool. agar hum jo hame mila hai uske liye grateful nahi hai, kritagya nahi hai, then we are great fools. we always stress and tension. next is people's comment. panchwa, we are much worried about what others think of us. somebody says like this, bolte hain people purchase things what they don't need, people purchase things what they don't need with money they don't own for people they don't like. aaj ka condition waisa hai, log dusron ke liye jeete hain. लोग ना ईएमआई पे कार लेते हैं, ईएमआई पे टीवी फ्रिज लेते हैं, ईएमआई पे घर खरीदते हैं. क्यों भैया, अपना पड़ोसी ने लिया है, पड़ोसी के पास कार है, पत्नी बोलती है हमारे पास कार नहीं है, तो भी हमारी औकात नहीं है. कोई बात नहीं, आप लोन ले लो, आजकल तो बैंक लोन फैसिलिटी दे रही है, ईएमआई पे लोन ले लो. हमको दूसरों को दिखाना है, उसके लिए भाई तुम कितना भी टेंशन लो, तुम दिन रात मेहनत करो. बोले हम भी, पत्नी बोलती मैं भी कुछ सिलाई करूंगी, ये करूंगी, वो करूंगी, हम दोनों मेहनत करेंगे, पर सबको खुश रखना. खुद खुशी के बारे में कम सोचते हैं, सबको दिखावा करना है. मेरे घर में बड़ा टीवी है, we have a big TV. Like you have TV, we have a TV. We have better TV than you also. हमारे घर में ये है, हमारे पास ये, हमारे पास वो है. के चक्कर में लोग बहुत परेशान है भाई. लोगों के लिए मत सोचो. बहुत बार हम भी बहुत टेंशन लेते हैं, लोग हमारे बारे में क्या सोचेंगे. और मैंने बोला ना, बहुत लोग सुसाइड कमिट करने के एक मेन रीजन ये भी है, दे आर टू मच इमेज कॉन्शियस. कुछ जीवन में उनका ऐसा होता है, वो सोचते हैं अगर ये बात सबको मालूम चला तो लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, मेरे पेरेंट क्या सोचेंगे. ये टेंशन से अब क्या होगा, रियलिटी कुछ और ही होगा. रियलिटी मस्ट बी मच डिफरेंट फ्रॉम व्हाट ही इज थिंकिंग. व्हाट विल हैपन ना, लोग आ जाते हैं. और बहुत बार लोग भी ऐसे हैं, एक फेमस कहानी तो आपने सुना होगा, एक पिताजी और उनके बेटे, फादर एंड सन, उन्होंने मार्केट से डोंगी परचेस किया, गधा परचेस किया और उसको लेकर जा रहे थे अपने गांव. अब बेटे ने बोला, पापा एक काम करिए, आप गधे के ऊपर बैठ जाइए, क्योंकि आप बुजुर्ग है, आप एल्डरली है, तब तक जाएंगे, चल चल के जाएंगे. पापा बोला कोई बात नहीं. गधा बैठ गया, बेटा चलते हुए आ रहा था, कुछ लोगों ने देखा गाँव में, बोले क्या है ये, देखो कैसा बाप है ये. बोले कैसा बाप है, मस्त कुत्त तो गधे के ऊपर बैठा है लाट साहब की तरह, और बेटे को बेचारा चला रहा है. जब इन्होंने सुना,
पिताजी बोले सही बात है, नीचे उतर गए, आपने बेटे को इधर चढ़ा दिया, गधे के ऊपर चढ़ा दिया, जाने लगे कुछ दूर। फिर कुछ और गांव वाले बोले, अरे देखो बेटा को देखो, कैसा बेटा है ये, अपने बुजुर्ग पिताजी को चला रहा है और खुद मस्त बैठा है गधे के ऊपर, ऐसा बेटा नहीं होना चाहिए किसी को। बेटे ने सुना, नीचे उतर गए। एक बोले क्या करेंगे, फिर बेटे बाप बोले काम करते हैं, दोनों चढ़े थे गधे के ऊपर, टेंशन नहीं रहेगा, है ना, दोनों चढ़े गधे के ऊपर, दोनों जाने लगे। अब कुछ लोगों ने और देखा, वो बोला रे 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 कैसे लोग है यार, निर्दयी लोग है, हाउ क्रूअल दीज पीपल आर, है ना, बेचारा वो मासूम पशु, इसके ऊपर दोनों बाप बेटे अत्याचार कर रहे, दोनों ऊपर बैठ गए। अच्छा एक काम करते, सही है, सही बात है, वी आर बीइंग क्रूअल, दे गॉट डाउन फ्रॉम डोंकी एंड फिर उस गधे को अपने कंधे पे ले लिए दोनों ने, दो पैर पप्पा के, दो पैर बेटे के कंधे पे, है ना, गधे को कंधे पे चल रहे थे। अब कुछ और लोग देखे हंसन गए, रे पागल लोग है यार, देखो गधा खरीद के लाया, आराम से गधे के ऊपर बैठ के जाना चाहिए, ये गधे को अपने ऊपर रख रहे, कितने बड़े गधे है लोग, ऐसे कुछ बोलने लगे। अब ये परेशान हो गया, अब क्या करे, गधे को लिया फेंका, भैया तुम जाओ अपने रास्ते, हम जाते अपने रास्ते। तो भाई समाज ऐसा है, आप कुछ भी करिए समाज जो है कुछ ना कुछ कमेंट देगा। If you are too much bothered about what people say about us, then we can really not live peaceful in this world. इस समाज में हम peaceful जी नहीं सकते हैं। So we should not unnecessarily bother too much. Because हमारे है ना जीवन में different different लोग आएंगे और सबका reaction different different होगा हर एक कार्य जो हम करेंगे। So we should not worry about everything what others say. बट वी कैन वरी अबाउट दोस फ्यू पीपल। देखिए हमारे जीवन में बहुत कम लोग हैं जो हम रेगुलरली संबंध में रखते हैं, वो फॉर एग्जाम्पल हमारे पेरेंट्स है, है ना, हमारे बहुत कुछ बेस्ट दोस्त लोग होंगे, है ना, बहुत फ्यू रिलेशनशिप्स है ना, ये हमारे भाई बहन कोई स्पेशल रिलेटिव जिनसे संबंध बहुत गहरा होगा। आप गिनेंगे ना, गिन चुन के, है ना, 8 लोग 10 लोग ऐसे रहेंगे जो लोग बहुत गहरा संबंध हमारे बनाए रखते हैं, ठीक है ना। तो उनको बस खुश करने की कोशिश करो बहुत हो गया, पूरे समाज को खुश करने की कोशिश करेंगे हम? आपने अगर ये 8-9 लोगों को भी खुश कर दिया ना, आपने पूरा दुनिया जीत लिया, वो भी उतना आसान नहीं है। अपने घर वालों को खुश करना उतना आसान नहीं है भाई, परंतु इफ यू जस्ट थिंक अबाउट वरी लिटिल बिट अबाउट देम इज सफिशियंट, नो नीड टू वरी अबाउट एवरीबॉडी इन दिस वर्ल्ड। इन वरिंग अबाउट एवरीबॉडी ऑफ दिस वर्ल्ड, सबके बारे में सोचने के चक्कर में क्या होता है, हम जो अपने होते हैं उनको दुखी कर देते हैं, तो वैसा नहीं होना चाहिए। डोंट वरी अबाउट पीपल्स कमेंट, दे कीप सेइंग ऑल दिस थिंग्स। नेक्स्ट इज एम्पैथाइज विद अदर्स नेचर। आई थिंक टाइम इज गेटिंग अप, आई थिंक विल टेक सम 10-15 मोर मिनट्स। सर कैन आई गो अहेड फॉर 15 मोर मिनट्स? सुहास सर, यस सर, यस, नो प्रॉब्लम। सो एम्पैथाइज विद अदर्स नेचर, तो बहुत बार क्या होता है ना, वी डोंट अंडरस्टैंड अदर्स, बहुत बार रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स आ जाते हैं, इंटरपर्सनल प्रॉब्लम्स, आगे वाले के बारे में हम समझ ही नहीं पाते। अगर कभी हम थोड़ा समझ जाएंगे, एम्पैथाइजिंग मींस बेसिकली इट्स नॉट सिंपैथी, एम्पैथी इज नॉट सिंपैथी, सिंपैथी इज डिफरेंट, एम्पैथी इज डिफरेंट। एम्पैथी मतलब कि हम दूसरों के शू में पैर रख के देखे, सच में नहीं करना है। सो मीनिंग ये है कि अंडरस्टैंडिंग देयर कंडीशन, कभी कभी उनके बिहेवियर से हम डिस्टर्ब हो जाते हैं, पर वो व्यक्ति ऐसा क्यों बिहेव कर रहा है, वो ऐसा क्यों मुझसे एक्सपेक्टेशन कर रहा है। कोई टीचर, मान लीजिए टीचर्स आपको देते हैं कुछ गाइडेंस बोलते हैं या फिर कुछ इंस्ट्रक्शन देते हैं, कभी कभी डोंट लाइक इट, वी इमीडिएटली रिएक्ट विदाउट रिएक्टिंग। फर्स्ट अगर हम ये सोचते हैं भाई वो टीचर, वो जो स्कूल के मैनेजमेंट है, वो हमें क्यों ये सब बता रहे हैं, क्या इससे पीछे कोई रीजन है, टू स्टार्ट अंडरस्टैंडिंग देयर व्यू पॉइंट। हमेशा हमें आगे वाले के व्यू पॉइंट से समझना आना चाहिए, पर हमेशा हम अपने व्यू पॉइंट से ही समझते हैं, उनके इवन समझेंगे तो बहुत बार हमको चीजें आसान लगेगी और कॉपरेट करना भी आसान होगा। तो एम्पैथी मीन्स दैट अंडरस्टैंडिंग अदर्स व्यू पॉइंट ऑल्सो डिस्कस, तो उससे रिलेशनशिप प्रॉब्लम्स नहीं होंगे, उससे जो स्ट्रेस क्रिएट होता है वो क्रिएट नहीं होगा। Next is see sunny side of people. Sunny side means bright side of people, because everybody in our life have good things as well as bad things. Even our own self. अगर हम खुद की बात करेंगे, हमारे अंदर भी सारे के अच्छे ही गुण है क्या? नहीं ना,
nobody is 100% perfect. जैसे हमारे अंदर भी कुछ अच्छे गुण है, कुछ बुरे गुण. We know it. God knows it. अंदर क्या है, बाहर हम कुछ भी दिखाए पर अंदर क्या है सब हमको पता है, भगवान को पता है. ऐसे ही हर एक व्यक्ति के अंदर कुछ ब्राइट साइड भी होता है, डार्क साइड भी होता है. वी शुड लर्न टू अप्रिशिएट देयर ब्राइट साइड. उस व्यक्ति में जो अच्छाई है उसको अप्रिशिएट करते हमें आना चाहिए. तो फिर क्या होगा, व्हेन वी सी द ब्राइट साइड ऑफ इट देन वी कैन इजिली जेल विद इट. तो उससे आसानी से फ्रेंडशिप हो जाता है, फिर उस व्यक्ति से तो दिक्कत हमें होता नहीं. बट मोस्ट ऑफ व्हाट हैपेंस दैट वी सी ऑलवेज अ डार्कर साइड. बड़ा सा वाइट धोती है, हमको पूरा वाइट धोती नहीं, उसमें जो छोटा डार्क स्पॉट होता है, ये डार्क स्पॉट कहां से आया, इतना बड़ा वाइट दिख रहा है वो इंपॉर्टेंट नहीं, वो डार्क स्पॉट कहां से आया. तो दिस इज अ ह्यूमन टेंडेंसी टू सी द रॉन्ग थिंग्स अदर्स, डार्कर साइड ऑफ पीपल. द डे वी लीव दिस डार्कर साइड को देखना छोड़ के हम अच्छा जाना शुरू करेंगे, उस दिन भी देखना लोगों से आपका संबंध बहुत अच्छा बनेगा और जो स्ट्रेस क्रिएट हो रहा है वो बहुत ही कम हो जाएगा. हमें समझ में आना चाहिए. नेक्स्ट पॉइंट इज ट्रेन जर्नी लाइक लाइफ. हमें समझना है इस बात को कि हमारा लाइफ एक ट्रेन जर्नी जैसा. यहाँ पे कोई भी लोग परमानेंट नहीं है, ना कोई चीज परमानेंट है. शेक्सपियर के एक स्टेटमेंट जहां बताते हैं, दिस लाइफ इज अ ड्रामा स्टेज एंड वी आर ऑल द आर्टिस्ट. हम सब एक्टर्स है, आर्टिस्ट है, लाइफ एक ड्रामा स्टेज है. बिल्कुल सही बोला शेक्सपियर जी ने, है ना. वैसे समझ में आना चाहिए हमको, ये लाइफ में हमें एक ड्यूटी है, हम इस जीवन इस दुनिया में एक पर्पस से यहाँ पे आए हैं, कुछ समय के लिए रहेंगे, हम भी जाने वाले हैं, और जो भी हमारे साथ है वो भी कुछ कुछ समय के लिए हमारे साथ है. तो वाई अननेसेसरीली फाइट विद देम, है ना. वाई टू हैव बैड रिलेशनशिप विद देम. कुछ समय की बात है भाई, मुद्दे की बात, एसेंस को समझो और आगे बढ़ो. डोंट वरी टू मच अबाउट इट, है ना. डोंट वरी टू मच अबाउट इट. तो ट्रेन जर्नी, तो लोग जो ट्रेन जर्नी के अंदर आप जर्नी देखते हो, बोगी के अंदर बहुत से लोग होते हैं, फिर वन बाय वन पीपल डिसअपीयर, है ना. दे गॉट डन इन देयर ओन स्टेशंस. अल्टीमेटली आपको अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचना है. इस बीच में जहां आप चढ़े हैं, जहां उतरने वाले हैं, बहुत लोग आएंगे, बहुत लोग जाएंगे. वी शुड नॉट वरी टू मच अबाउट द पीपल इन बिटवीन एंड सिचुएशंस इन बिटवीन. फोकस ऑन द गोल ऑफ योर लाइफ एंड जस्ट प्रोसीड. नाइन्थ पॉइंट इज राइट थिंकिंग अबाउट पास्ट प्रेजेंट एंड फ्यूचर. बहुत डिटेल्ड टॉपिक है, दिस इज अ वेरी डिटेल्ड. इसके ऊपर खुद के ऊपर एक सेमिनार हम कर सकते हैं, उसमें डिटेल में नहीं जाएंगे. बट देन जस्ट हैविंग ए राइट एटीट्यूड अबाउट एवरीथिंग इज अ मैटर्स. आई विल नॉट डिस्कस अबाउट दिस पॉइंट इन डिटेल, विल गो अहेड. जस्ट टॉक्स अबाउट पॉस्ट थिंकिंग. नेक्स्ट इज ईगो. तो ईगो इज अ यू नो थिंग विच सेपरेट्स सम पीपल, है ना. लोगों से हमें अलग करते हैं. बहुत बार हम सोचते हैं ना, ये मेरे वजह से हुआ है, मैं हूं तो ही ये प्रोजेक्ट चल सकता है ना. मैं क्लास का सीआर हूं, उसीलिए भाई सब बराबर चल रहा है, कोई और होता तो नहीं चलता. आई एम वेरी इंपॉर्टेंट, मेरे बिना ये काम नहीं हो सकता है, मैं ही सब कुछ कर सकता हूं, मेरे बिना कोई नहीं, मेरा ही आइडिया सबसे बेस्ट है, बाकी लोग सब बकवास है ना. एक ग्रुप के अंदर डिस्कस कर रहे हैं और मेरा आइडिया मैंने बताया, हम चाहते हैं कि मेरा आइडिया ही इंप्लीमेंट हो. दैट विल क्रिएट अ प्रॉब्लम, दैट विल क्रिएट स्ट्रेस, दैट्स ईगो. But if you don't want stress, you should behave like Lord Ram. It's a Lord Ram. If you know Ramayana, Ramayana ke andar, you see, jab Vibhishan aate hain, to Vibhishan ko Lord Ram ke team mein lena hai ki nahi lena hai? Of course, he came to Lord Ram. Lord Ram was leader. He could have said, Vibhishan, main tumko permission de raha hu, aa jao. But Bhagwan Ram ne aisa behave nahi kiya. What he did, he called for a meeting. दूसरे के ओपिनियंस को भी वैल्यू करे, हमेशा मेरा ही सही है इस बात को पकड़ के ना रखे. ईगो को पकड़ के रखेंगे तो लाइफ में बहुत प्रॉब्लम से यू क्रश होते रहेंगे बार बार, बिकॉज हर एक का ईगो है. जैसा हमारा ईगो है, दूसरा का भी ईगो होगा, और ईगो का क्लैश होगा तो दोनों को तकलीफ होगा. तो हमारे ईगो को हमें बाजू रखना चाहिए. सेल्फ रेस्पेक्ट इज मच डिफरेंट फ्रॉम ईगो. एक होता है सेल्फ रेस्पेक्ट. लोग सोचते, बहुत से लोग सेल्फ रेस्पेक्ट और ईगो दोनों सेम समझ लेते हैं, पर दोनों में बहुत डिफरेंस है. एक स्लाइट एग्जाम्पल, सेल्फ रेस्पेक्ट में डिफरेंस क्या है. जैसे मान लीजिए 10 रुपए का नोट है, अगर 10 रुपए का नोट सोचता है कि मैं 100 रुपए हूं,
10 रुपीज नोट अगर सोचे मैं 100 रुपए हूं, इसको बोलते ईगो। अगर वो 10 रुपए के नोट सोचता है कि मैं 10 रुपए हूं और लोग मुझे 10 रुपए की तरह वैल्यू करे, तो वो है सेल्फ रेस्पेक्ट। अगर 10 रुपए के नोट सोचता है कि मैं 1 रुपए के बराबर हूं, उससे ही बदतर हूं, तो है इंफीरियरिटी कॉम्प्लेक्सिटी। तो ईगो इज थिंकिंग टू मच अबाउट अस। हम जितने हैं उससे बहुत अधिक अपने आप को समझ लेते हैं, है ना, एंड वी विल डोमिनेट अदर्स। सो वी शुड गिव अप एंड अंडरस्टैंड एवरीबॉडीज ओपिनियन एंड गो टुगेदर। दैट विल बी हेल्पिंग अस। बिकॉज हम एक सोसाइटी में रहते हैं तो हमें सभी को साथ मिले ना। अक्सर हमारा स्ट्रेस क्रिएट दूसरे लोगों से, जो भी समाज है उससे क्रिएट होता है। तो हमें समाज जीना आना चाहिए। तो नेक्स्ट इज स्ट्रेस टू इम्प्रेस। लास्ट अगेन स्ट्रेस टू इम्प्रेस। तो वी शुड नॉट जस्ट ट्राई टू इम्प्रेस पीपल। हम हमेशा लोगों को इम्प्रेस करने के लिए काम नहीं कर। ऑलरेडी मैं लास्ट टाइम बोला पीपल जस्ट ट्राई टू इम्प्रेस अदर्स। दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए हम जीवन जिएंगे ना, हम परेशान हो, बिकॉज लोग कभी भी 100% सेटिस्फाई हमसे होने वाले नहीं है। दूसरों को कितना भी कुछ करने की कोशिश करो आप, अभी लोग खुश होंगे और उनका एक्सपेक्टेशन बढ़ जाएगा, और कुछ करने की कोशिश करो और एक्सपेक्टेशन बढ़ जाएगा। बस डोंट ट्राई टू इम्प्रेस अदर्स। जस्ट यू नो दैट वॉट इज राइट इन योर लाइफ, अंडरस्टैंड वॉट इज राइट इन योर लाइफ एंड उस राइट पाथ के ऊपर आप चलते रहिए एंड बी सेटिस्फाइड। एंड उससे जो भी लोग खुश है वेरी गुड, जो लोग कुछ नहीं, हम कुछ नहीं कर सकते। हमें सही मार्ग पे चलना ही आना चाहिए और उसके लिए जीवन जीना चाहिए। और जो लोग उससे खुश है वेरी गुड, नहीं खुश है हम कुछ नहीं कर सकते हैं। हर एक को कुछ करने की कोशिश करेंगे, इंप्रेस में कोशिश करेंगे तो हम परेशान हो जाएंगे। Without impress everybody, you will not be happy. You will have a stress. Do not try to impress everybody. And the last one is desire. Sublimate desires, not suppress, not express. ना हमें desires को जो इच्छाएं मन में उत्पन्न होती है बहुत सारे, कभी कभी लोग suppress करते हैं, अंदर ही दबा के रखते हैं तो भी तकलीफ है। जब हमारी इच्छाओं को हम पूरा नहीं करते, दबा के रखते हैं तो भी वो जो है ये मेंटल जो स्ट्रेस होता है, जब अंदर दबा की इच्छा सप्रेस करते हैं, उससे बॉडी के अंदर बहुत सारे फिजिकल प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं, ठीक है, बहुत सारे डिसऑर्डर्स क्रिएट होते हैं, बहुत सी बीमारियां क्रिएट होते हैं। डू नॉट सप्रेस। एंड इफ यू ट्राई टू एक्सप्रेस अवर फ्रस्ट्रेशन आउट, कुछ कुछ इतने खतरनाक डिजायर होते हैं, अगर हमने एक्सप्रेस कर दिया तो भाई वो दूसरों को ले देता है। सप्रेस किया हमको तकलीफ होती है, एक्सप्रेस किया दूसरों को तकलीफ होती है। क्या करना चाहिए? ऐसे डिजायर से जो अच्छे नहीं है, बुरे हैं, जो खुद को दूसरों को तकलीफ देते हैं, डिजायर्स तो ऐसे आने वाले, बिकॉज हम कलयुग के अंदर रह रहे हैं, समाज में इतने सारे डिस्ट्रैक्शन, इतने परेशानियां हैं, हमारा मन कलमशित होना ये स्वाभाविक है। इट इज नेचुरल टू इवन हैव बैड डिजायर्स, डोंट वरी अबाउट, बिकॉज द होल एटमॉस्फेयर इज सरचार्ज्ड विद सो मच ऑफ नॉनसेंस टुडे थ्रू मीडिया एंड ऑल दिस थिंग्स। सो हमारे मन में गलत चीजें भी आएंगी, परंतु हमें ना ही सप्रेस करना है, ना ही एक्सप्रेस, हमें सब्लिमेट करना है। And the best way of sublimating our bad desires, जिसके वजह से stress create हो रहा है, अगर मन को लोगों से create नहीं हो रहा है पर अंदर बुरी इच्छाओं से create हो रहा है, तो उसे हमें sublimate करते हैं। Sublimation के best तरीका है meditation. Whether you go to any religion, Islamic religion, Christianity or Hinduism, कोई भी religion में जाइए, they have the best way of meditation. They all believe in meditation. कोई धर्म का आप पालन करिए, मेडिटेशन पक्का है। एंड द बेस्ट ऑफ मेडिटेशन इज चैंटिंग द गॉड्स नेम्स। यू सी क्रिश्चियंस चैंट ऑन द रोजरी बीड्स, है ना, इवन द मुस्लिम चैंट अल्लाहस डिफरेंट नेम्स ऑन दे हैव देयर ओन बीड्स, है ना। लाइकवाइज यू सी इन इंडिया मेनी पीपल हैव देयर बीड्स एंड दे चैंट द गॉड्स नेम्स। लाइक आई पर्सनली माई सेल्फ, है ना, बिकॉज ये सब तो हम भी गुजर चुके हैं ना, स्ट्रेस वगैरह हम भी इस संसार के हैं, यू स्ट्रेस से गुजर रहे हैं, तो आई चैंट माई सेल्फ, यू नो, the God's names, Lord Ram, Lord Krishna's names, myself, on the beads. So chanting is the best way of meditation too. So meditations जो है हम ये इच्छाओं को sublimate कर सकते हैं, वो suppress भी नहीं होगा और express करने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, वो सब गायब हो जाएगा, sublimation हो जाएगा, है ना। So these are the different ways, यही problems और उसके solutions, stress relief करने के लिए। फिर वापस देख लीजिए आप, ये 12 चीजें हमने आज देखा, 12 things we have seen today।
and I hope that I could give my best and you could get some light on this stress and how to get rid of it and what are problems, jiski wajah se stress create ho raha hai and how to overcome it, what kind of attitude we need to have it. Thank you very much, everybody. Thank you, sir. It was a nice session and escape stress. So the acronyms given were also very relevant, escape stress. So students can remember it. So I'm thankful to Balraju sir for this wonderful session and sparing his valuable time. I want to do one announcement also for my students. I think there is some disturbance. Yeah, we can hear you, sir. Okay. So this was a wonderful session and a very in easy language, sir has told us to how to relieve stress and how to take care not to have over stress because of the comparison and all that things. And it is really true. And the best thing you can do is to surrender yourself to the God, so you will not get stressed for anything. Whatever best you can do, that you have to do from your side and leave everything on the Supreme God. Okay, sir. Thank you for this wonderful session. Once again, from staff, students and college and management of Prabhu Rural College of Pharmacy. And Dr. Siddheshwar, sir, for arranging this nice session. Now, for students, I want to tell that we are going to frame a syllabus for throughout their 4 years of tenure in pharmacy college. So the syllabus will, the teaching will start from first year. Okay, so we are going to start such kind of teaching for since from first year, and then the syllabus will be different for the second year, third year, final year. So till the student passes B pharmacy, he will have another qualification with him, that is the qualification for his lifetime. That means he will be ready for, you know, accepting any stress, any situation in his lifetime. So that such course we are going to design for our students. If other college students they want to join, they can contact their principals, and through their principals we will design for them also. Okay, so and this course is going to be almost free of cost. Only 100 rupees we are going to charge. That too, we are going to give them a copy of Bhagavad Gita out of it. That 100 rupees, so almost it is free, and that will be for 4 years continuously. So if you see in bigger cities, for such courses, people charge thousands or lakhs of rupees, but we are going to give you the free with the help of this Voice Foundation and with help of Balaraju sir, Milind sir. Okay, so we'll come to you after framing the syllabus very soon. For other college students also, you can contact your principals or any person who is interested in such events. We'll help you. Okay, so that is all from my side. Siddheshwar sir, you want to speak? Yes sir. Balaraju sir, thank you very much. You all might have got feedback link on your WhatsApp group. So please fill that feedback form so that it will help us to give you better. Okay, thank you very much. Balraju sir, do you want to tell something more? No, if anybody has any question, they can ask. Otherwise, you will leave. Yes. Yes, if somebody wants any question related to this stress management, so you can ask directly to Balraju sir. You will get 100% true solution for that. Yes.
students, you may ask question. I think none of them have a stress problem because already I think you're all managing very wonderfully in the colleges. So there is no stress to these people. That's great to see. No, they are stressed means how to initiate the conversation. That is a stressful thing for them. How to start with. No problem. As they keep communicating, they will get familiar with us and they can ask. No, in a better way. Not an issue. Okay. So student can if they do not want to talk right now or if they don't want to disclose their queries to others publicly, they can contact us and we'll talk to sir privately also. No problem. Yes. Because sir, that million sir has created one WhatsApp group for them, so if they want, they can post their query on that group. No problem. Okay, that is fine. Okay, sir. Thank you, Balraj. Thank you, every for being with us. And yes, thank you, participants, for patiently listening. Thank you. Okay. Thank you, sir. Thank you very much.